आपको क्या हुआ है? पैर में दर्द है, यहाँ से लगाई पूरा कमर से? हाँ, ये वाला ज्यादा मांसों में दर्द है, ये वाला में। अच्छा, थाई मसल में आपका ज्यादा पेन हो रहा है। हाँ। अच्छा, काल से ये वाला नाश तो है, नाश तो ये सब ये सब बहुत खींच रहा है। हाँ, आप चल नहीं पा रही हैं, एकदम चल नहीं। कब से ये वाला कष्ट आपको हो रहा है? कितना दिन हो गया? 4 रोज हो गया। 4 रोज हो गया। तो इसके पहले भी कोई कष्ट था? नहीं, इसके पहले कोई कष्ट नहीं था, नॉर्मल लाइफ था। कहीं गिरी थी क्या आप? हमके तो ख्याल नहीं है। 5 साल 7 साल पहले, 10 साल पहले? हल्का फुल्का एक बार गिरे थे तो कोई चोट वोट नहीं था। हल्का फुल्का कहाँ से गिरी थी आप? यहीं पर गिर गए थे, अंगना में। अंगना में गिर गए थे? कोई बाइक वगैरह से तो गिरे नहीं थे? नहीं। हाँ, बाइक से गिरे थे बहुत दिन पहले। फिर भी कितना साल पहले? अरे 5-6 साल हो गया। 6 साल पहले गिरे थे? माने ऐसे स्ट्रेट गिरे थे? नहीं, पीछे में। पीछे होके, वही बोले, पीछे होके गिरे थे। तब क्या आपका बैक मसल में धक्का लगा? थोड़ा दर्द हुआ था यहीं पर। बस अब मैं समझ में आ रहा है। आप थोड़ा खड़ा होइए तो, खड़ा हो जाइए, आइए खड़ा हो जाइए, खड़ा हो जाइए। चल पाएंगे तो? खड़ा नहीं हो पा रहे पूरा। खड़ा होने से दर्द कहाँ हो रहा है? यहीं पर दर्द हो रहा है। घूम जाइए, ये जगह दर्द हो रहा है। ये खींच रहा है? पूरा टांग रहा है। नीचे की ओर टांग रहा कि ऊपर की ओर? नीचे और एक काफ मसल की ओर टांग रहा। अच्छा, एड़ी तक खींच रहा है। अच्छा 4-5 दिन से हो रहा है? हाँ, 4-5 दिन से। ठीक है, घूम बैठिए। आपका वजन कितना है माँ जी? पता नहीं इतना। अच्छा, ठीक है। अभी दवा कुछ चल रहा है क्या? नहीं, वही दिया था डॉक्टर, वही दवा। कुछ पेन किलर वगैरह? हाँ। अच्छा। हेलो, कायरोप्रैक्टर, मैं विप्लव कुमार। तो अभी व्यूअर्स इनका केस हिस्ट्री सुने, और इनको क्या है, 4-5 दिन पहले से इनको पेन आ रहा है, और 6-7 साल पहले, 7 साल पहले ये गाड़ी से, बाइक से गिर गई थी। तो जब गिरी थी तो बटक के ऊपर से प्रेशर दे करके गिरी थी, और उस दौरान कुछ आपको उतना चोट पता नहीं चला था? नहीं, हल्का चोट हुआ था। हल्का उनको चोट लगा था। बाकी ज्यादा नहीं। लेकिन अभी इनका जो है, मैं MRI देख रहा हूँ, एक्सरे देख रहा हूँ, L5 में कंप्रेशन है, और जो फिलहाल उसको मेरे को डिकम्प्रेट करना है। और आप से स्ट्रेट लेट जाइए, क्योंकि मैं इनका जो है लेग लेंथ देख रहा हूँ, वैसे लेग लेंथ भी इनका अप डाउन है। जैसे कि इनका लेग लेंथ लेफ्ट साइड का जो है, राइट साइड का जो लेग है इनका अंदर साइड चले गया है, और लेफ्ट साइड जो है बाहर निकल गया है, अप डाउन है। देखिए, इसमें साफ नजर आता, देखिए सामने आए, देखिए इनका जो है साफ नजर आ रहा है। ठीक है, तो इसको मेरे को एडजस्टमेंट करना है। सो नहीं पा रहे? नहीं, सीधा नहीं सो पा रहे। कैसे सोने से आप आराम से लेट सकते हैं? इसे करके सोते हैं तो थोड़ा आराम मिलता है। अच्छा, ठीक है, कोई बात नहीं, आप थोड़ा सा लेटिए। अच्छा, आप एक काम कीजिए, इधर चले आइए, ये जगह थोड़ा सा प्रेशर दीजिए, आ जाइए, खटिया के ऊपर आ जाइए। हाँ, ऐसे दबा के रखिए। मेरा आज ऐसे ना जाए। हाँ, लंबा सांस लीजिए माँ जी, और एक बार शरीर को ढीला रखिएगा, एकदम शरीर को ढीला रखिएगा, शरीर को एकदम ढीला रखिएगा। आप देखिए पेन कैसा आ रहा है? पेन वैसे हो रहा है ना? हल्का बदल गया, बदला है थोड़ा सा। यहाँ उठाने से पेन होता है आपको? नहीं। अच्छा, इसको छोड़िए। बाप रे, दर्द हो रहा। ये जगह दर्द हो रहा? इधर नहीं, यही पैर में दर्द हो रहा है। ठीक है, कोई बात नहीं। आप नीचे की तरफ आ जाइए, नीचे आ जाए, सरक लीजिए, और नीचे आइए, और बस।
आप पलटी हो जाइए, इधर पलटी हो जाए, बस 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 वैसे रहिए, वैसे रहिए चुप। हाँ, ये पैर लंबा कीजिए, ये पैर फोल्ड के रखिए। हाँ, इसको सामने की अपने और खींचिए, ये अपने आप खींचिए, हाँ अपने आप खींच के रखिए, छोड़ दीजिए, हो गया। आप तकलीफ कोई, अच्छा ठीक है, आप उठ के बैठिए। हाँ, शरीर को लूज रखिएगा, ठीक है। लूज रखिएगा, लूज लूज लूज। और एक बार इसको थोड़ा सा दबाइए, इधर हल्का सा दबाइए। हाँ, लूज रखिए, लूज लूज। और एक बार, बस छोड़ दीजिए। अब कैसा लग रहा देखिए, ठीक है। पहले से थोड़ा आराम। ऊपर की तरफ उठ जाइए। पेट के बल लेटने का आदत है? पेट के बल लेटने की आदत नहीं है? पेट बगल तो नहीं, हम सोते हैं। पेट के बल एकदम लेटने की आदत नहीं है? ठीक है, सकते हैं, लेट जाए। लेट जाइए, लेट जाइए। तकलीफ होने से बताइएगा। हाथ दोनों पीछे ले लीजिए, हाथ दोनों पीछे पीछे पीछे, बस बस बस, आराम से। तकलीफ होने से बताइएगा, ठीक है। तकलीफ होने से ही बताइएगा। यहाँ पर एक्चुअली है ना पेन, इसी को पेन को रिलीव करना है। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, छोड़िए मुंह से, लंबा छोड़िए। और एक बार छोड़िए, और एक बार छोड़िए। सीधा लेटिए। हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। और एक बार, और एक बार, छोड़ दीजिए। पैर को सीधा रखिए, लंबा सांस, एकदम लूज, शरीर को लूज छोड़ दीजिए। लूज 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 लूज, उठने दीजिए, लूज रखिए। हाँ, इसको थोड़ा सा हेल्प कीजिए। आइए इधर, आप इधर आ जाइए, नीचे में उतर जाइए। ये उठाने की कोशिश, ये वाला ऊपर, यहाँ से उठाइए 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 उठाइए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, झटका मत दीजिए, उठा के रखिए। हाँ, छोड़ दीजिए। अब सीधा लेट जाइए। अब कैसा लग रहा? पेन कैसा फील हो रहा है? सीधा लग रहा है, बाकी ये दर्द है। हाँ, अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है, वैसे लेटे रहिए, वैसे लेटे। आप ऊपर उठ जाइए, ऊपर ऊपर की तरफ उठ जाइए। बस बस, इसको फोल्ड कीजिए थोड़ा सा। अब थोड़ा यहाँ दबाइए तो आ जाइए, ऐसे बैठे। हाँ बस, लंबा सांस लीजिए, और एक बार, बस छोड़ दीजिए। लंबा ढीला कीजिए, शरीर को ढीला, शरीर को ढीला कीजिए, ढीला कीजिए। ये पैर दूर रखिए, इनका यहाँ पर दबाइए, लूज रखिए, पैर लूज रखिए, लूज रखिए। लंबा सांस लीजिए, और एक बार। हाँ, हो गया। अब देखिए, बैठ गया? बैठा है, बाकी थोड़ा दर्द है अभी। थोड़ा सा दर्द है? हाँ, ये दर्द है अभी, ये जगह थोड़ा सा दर्द है। ठीक है, घूम जाइए, पूरा पेट के बल लेट जाइए। चलो रुकिए रुकिए, नहीं था, अभी फिर हो गया उसी तरह।
अच्छा ठीक है, ये जगह पेन हो रहा है, हाँ, ठीक है। छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, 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 छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। हाथ दोनों पीछे ले लीजिए, पीछे पीछे, ये वाला तकिया हटाइए। दोनों तकिया। फिर लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, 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 सांस लीजिए। आप पेट के बल सीधा सीधा लेट जाइए, आ जाइए, इधर आइए, हमारे और आ जाइए, बस शरीर को टेढ़ा रखिएगा, शरीर खाली ऊपर ऊपर ए वाला लिए, इसको उधर ले दीजिए, ठीक है, लूज रखिए, एकदम शरीर लूज लूज, लूज रखिए, लंबा सांस लीजिए, कान दबा के रखिएगा, पॉज कीजिए, ऊपर उठ जाइए, चालू कर दिए, हाँ लूज रखिएगा पैर, लूज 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 लूज, और एक बार लूज लूज, लूज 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 लूज, अब पेन, ये तो पैर भी बैठ गया, यही है दर्द है। ये जगह पर्टिकुलर दर्द है, हाँ, ऊपर नीचे नीचे में। ये जगह। हाँ, अच्छा पेट के बल लेट जाइए, आ जाइए आ जाइए आ जाइए, पूरा पेट के बल लेट जाइए, शाबाश, लेटे रहिए, पेट के बल लेटे रहिए, यहाँ पर दबाइएगा, हाँ शरीर आने मत दीजिए, लंबा सांस लीजिए, सांस लीजिए, आप पेन, दर्द, दर्द होने के है, पैर में भी दर्द होने। ये पैर में यहाँ पर दर्द हो रहा है, हाँ ये जगह, हाँ हाँ। अच्छा ठीक है, आप पेन, वहीं पर दर्द है। हाँ हाँ दर्द है। वैसे दर्द है, हाँ ये जगह, हाँ हाँ दर्द है। वैसे लूज रखिएगा पैर, लूज लूज लूज, और एक बार लूज लूज लूज, छोड़ दीजिए,
अब खड़े होके देखिए, एकदम पूरा खड़ा हो जाइए। आइए खड़ा हो जाइए, देखिए खड़े हो जाइए, चल के देखिए 2-4 कदम। अब अभी चल नहीं पा रही थी, अभी चलने में हाँ थोड़ा ठीक है। अभी थोड़ा सा हाँ डर आराम है, चलने में आप दीजिए, शरीर का पूरा बोझ छोड़ दीजिएगा, छोड़ दीजिए, छोड़। अरे बाबा, इसको नीचे रखेंगे तब तो होगा। हाँ हाँ छोड़ दीजिएगा। हाँ छोड़ दीजिए। हाँ और एक बार तो जोर से दबा के रखिएगा जी। हाँ छोड़ दीजिए, अब आप उठ जाइए, चलिए चलिए। कैसे लग रहा है चलने में अभी? अभी यही हमारा है। यही दर्द। वो थोड़ा बहुत दर्द हो रहा है। हाँ पहले जितना दर्द था उससे लगभग उतना नहीं है। कितना, 100 में कितना बोलेंगे? 50, 60, 70, 80 कितना घट गया? बहुत घट गया है, बाकी यही थोड़ा लग रहा है कि गिर जाएगा। हाँ हाँ बस उसके लिए पहले से जा कम है। पहले से कम है, सो जाइए। अब आ जाइए जी, अब थोड़ा सा दर्द होगा, थोड़ा सहीएगा, उठ जाइएगा। ये पैर लंबा कीजिए, यहाँ एक हाथ दीजिए और यहाँ है। उठने मत दीजिएगा उनका शरीर को, ठीक है? थोड़ा सा कष्ट होगा। इधर आ जाइए। हाई ब्लड प्रेशर है क्या आपको? नहीं नहीं तो यहाँ रखिएगा हाथ। हाँ ये हाथ पैर फोल्ड कीजिएगा, थोड़ा सा बस। अब थोड़ा आ जाइए, अब थोड़ा आ जाइए, बस। उठने मत दीजिएगा, लंबा सांस, सभी रोक देगा। अब ठीक है, लंबा सांस छोड़िए। अरे बाप रे बाप रे बाप रे भाई, अरे बाप रे बाप, अरे बाप। ठीक है, रिलैक्स। अरे भाई छोड़िए थोड़ा सा पैर, हाथ चलिए उधर सरक लीजिए। हाँ बस, पैर लंबा कीजिए, छोड़िए, पैर ढीला रखिए, पैर ढीला रखिए, पैर ढीला रखिए। देखिए और उठ रहा है उतना, थोड़ा कम की हो गया, ठीक है? अरे बाप रे। हाँ। अब इधर माथा करके लीजिए, उठ जाइए। लूज रखिए, लूज, लंबा सांस, उठने मत दीजिए, लूज। अरे बाप रे बाप, अरे भाई भाई भाई, अरे बाप रे बाप, टूटी चला बड़ा बाबा। अरे भाई, हो रिलैक्स रिलैक्स अरे भाई, रिलैक्स। उधर थोड़ा सरक लीजिए, पैर लंबा कीजिए, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, लूज रखिए। अरे देखिए बाप रे। देखिए कितना उठ रहा था, अरे भाई भाई, और उठता है ना? नहीं उठता है। और आस्ते आस्ते, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स। हाँ आप उठ जाइए, अब इधर माथा कीजिए, अरे बाप। और आ जाइए, और आ जाइए, और आ जाइए, बस। और इधर सरक लीजिए, पैर लंबा कीजिए, यहाँ यहाँ हाँ हाँ बस। रिलैक्स रिलैक्स, लंबा सांस, लंबा सांस, रिलैक्स रिलैक्स रिलैक्स, लंबा सांस, रिलैक्स। अरे बाप रे बाप, अरे भाई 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 भाई, अरे बाप टूट जाएगा, अरे बड़ा बाप, अरे माई, अरे माई। आप उधर सरक लीजिए, सरक लीजिए, पलटी मत कीजिए, बस। पैर लंबा कीजिए, अरे छोड़ बाप, दीजिए। अरे देखिए माई। हुआ, और उठता है? नहीं उठता है। हाँ सेट हो गया। हाँ लूज रखिएगा। लूज। आप इधर माथा कीजिए, इधर माथा कीजिए, आप इधर।
और थोड़ा सरक लीजिए, आ जाइए, बस बस बस। पैर फोल्ड कीजिए, पैर फोल्ड कीजिए, इधर रखिए हाथ, लूज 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 लूज, लंबा सांस, लंबा सांस। अरे बाप रे बाप। हो गया, हो गया। हाँ, उधर सरक लीजिए, छोड़ दी, पैर लंबा, छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए, पैर ढीला, एकदम पैर लूज कर दीजिए। और हो रहा हाँ, अभी दर्द है। दर्द तो रहेगा थोड़ा सा, मैं वो भी उसको भी ठीक कर रहा हूँ। छोड़ दीजिए, छोड़ दीजिए। लूज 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 लूज, और एक बार, और एक बार, और एक बार, छोड़ दीजिए। आप देखिए दर्द कहाँ पर लगा। पैर उठाइए, एक एक पैर उठाइए, नहीं वैसे नहीं, ऐसे उठाइए। देखिए कौन भारी लग रहा है। ये ठीक है, ये ये ठीक है। ये ठीक है, दर्दिया है थोड़ा, ये थोड़ा बहुत 19-20। और ये तो कुछ नहीं। ये कुछ नहीं। चलिए उठ जाइए, उठ के बैठिए। हाँ बस, लूज रखिए हाथ, लूज रखिए, लूज, लूज, लूज लूज लूज। हाँ, अब चल के देखिए, ठीक है, स्पीड से चलिए, ठीक है। बाकी ये फिर दर्द हो रहा है थोड़ा थोड़ा, हाँ, थोड़ा थोड़ा, ज्यादा नहीं हो रहा। ज्यादा नहीं है। ठीक है, एक काम कीजिए, ऐसे रखिए हाथ, रुक रुक रुक, ऐसे उठा, बस एकदम पकड़ के रखिए हाथ, लंबा सांस लीजिए, लंबा सांस। आप देखिए, चलिए पहले से कितना आराम है, बोलिए। पहले से आराम है, लेकिन ये थोड़ा हल्का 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 आ रहा है। हल्का हल्का खींच रहा है। ज्यादा देर तक खड़े रहने से आता है क्या? हाँ, देर से खड़े होने से पूरा दर्द पूरा आ जाता है। ठीक है, तो ज्यादा देर तक खड़े रहने से पूरा आता है। तो हाँ, हाँ। ठीक है, आप ज्यादा थोड़ा देर तक खड़े रहिए। ये और एक बार, भाई भाई भाई, और एक बार छोड़ दीजिए। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए। हाँ, शाबाश। इसको यहाँ रखिए, लंबा सांस लीजिए। हाँ, शाबाश। आप देखिए, उठ जाइए, उठ के देखिए, चल के पहले से बदलाव। बदलाव है कुछ नहीं, अभी तो यही दर्द कर रहा है पूरा।
ज़्यादा देर तक खड़े होने से हाँ, ऐसे। हाँ, ये जगह, यही वाला। ये जगह। मास्टर तो लगता है कि गिर जाएगा। चलिए कीजिए, सो जाइए, सो जाइए, सो इधर इधर। इधर आ जाइए। पैर पैर उठाइए मत। बाप रे। लूज रखिए, शरीर को ढीला छोड़ दीजिए, शरीर एकदम ढीला छोड़िए। उधर घूम जाइए तो बस घूमे रहिए। लूज रखिए पैर को। लूज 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 रखिए, पकड़ के रखिए, दबा के रखिए, आने दीजिए। हाँ अब देखिए तो खड़े रह के देखिए, खड़े हुए। खड़े रहिए। चलो अच्छा, अभी तो हमने आपका कंप्रेस जितना था उसको स्टिमुलेट करके स्ट्रेचिंग करके सेटिंग किया, तो पहले से आपका कितना हद तक आपको अभी आराम मिल रहा है? बहुत है लेकिन बहुत माने 100 में कितना बोलेंगे? 50, 60, 70 कितना आराम मिला? 50-60 है। 60% हुआ है। उन्होंने ये आपका पहला सेटिंग है। और कब से आप भुगत रही ये वाला? 4 दिन 5 दिन? हाँ 4-5 दिन से। 4-5 दिन से भुगत रहे, मैंने पहला सेटिंग में और आपको 60% आराम मिला है। हाँ, हाँ, हाँ। तो आपको और एक सीटिंग की जरूरत है, लेकिन अभी नहीं, और 4 से 5 दिन के बाद आपको और एक सीटिंग की जरूरत होगी, और उस वक्त फिर आप मेरे को बुलाएंगे। लेकिन हाँ, कुछ आपको बैठने का पोस्चर और चलने का पोस्चर, सो के उठने का पोस्चर, किचन में जैसे आप लोग खड़े खड़े खाना पकाती हैं, वो कुछ पोस्चर केयर मैं आपको बता दूंगा, कुछ एक्सरसाइजेस बता दूंगा जो कि 4-5 दिन तक आप कंटिन्यू कीजिए। फिर यदि आपको महसूस हो कि दोबारा आपको सीटिंग की जरूरत है तो फिर मेरे को कॉल कीजिएगा। ओके, थैंक यू।